वाले हैं एक ऐसे म्यूजिक इंडस्ट्री की जिसमें प्यार कम और बायोलॉजी के रिप्रोडक्शन सिस्टम को ज्यादा डिटेल्स में समझाते हैं विद प्रैक्टिकल। भोजपुरी इंडस्ट्री वाले इंसानी रिश्ते ही नहीं कपड़ों को भी सेम लेवल पे बदनाम कर चुके हैं। बाकी इंडस्ट्रीज में इमोशंस पे गाने बनते हैं बट यहाँ चोली, साया, ब्लाउज, सलवार, दुपट्टा और हाँ नाभि से तो इनका कुछ अलग ही कनेक्शन है। मतलब नाभि भोजपुरी वालों के लिए एक गाने की नींव जैसी हो गई है। बंद करो हाथ जोड़ के मैं ये ढोंडी पे ऐसे टूट पड़ते हैं जैसे गाड़ी देखकर कुत्ते। बिहार को बदनाम करने में यहाँ के नेता आज भी दूसरे नंबर पे ही है। पहला स्थान तो हमेशा भोजपुरी गानों का रहा है। गवर्नमेंट को साइट बैन करने से पहले भोजपुरी सॉन्ग्स को बैन करना चाहिए क्योंकि उसके लिए तो उनके साइट्स पर जाना भी पड़ता है। और भोजपुरी गाने ऐसे हैं कि आप ना चाहो फिर भी कानों तक आ ही जाते हैं। होली का सॉन्ग भोजपुरी के सिंगर्स के लिए ये आजादी देता है कि आप जितना चाहो उस हद तक गंदा गा सकते हो क्योंकि इन चुत को भी वही सुनना होता है। भाई आज तक गणपति विसर्जन, दुर्गा मूर्ति विसर्जन, कूड़ा विसर्जन, कचरा विसर्जन सुना था पर चोली विसर्जन, इससे बढ़िया तो तुम सब अपनी आवाज ही विसर्जन कर दो। थोड़ा तो नॉइज पोल्यूशन कम होगा। काहे की इज्जत तो तुम इस इंडस्ट्री में कदम रखने के पहले ही विसर्जित कर चुके हो। और हाँ अगर तुम्हें इनकी ढोंडी और चोली पे एक डेडिकेटेड वीडियो चाहिए तो कमेंट कर देना कि ऐसा कोई गाना नहीं होगा जिसमें होली वर्ड को चोली के साथ राइम न किया गया हो। रंगवा चोली खोल के लगई थी, होली में चोली चर चर फटेगा, होली में चोली ले लो, होली में चोली फाड़ देम, चोली बेच देम होली में। अरे नहीं बे, गिरवी रख के रंग खरीदने का पैसा जुटा लेना फिर बाद में पैसा दे के चोली छुड़वा लेना। मोदी जी पसंद करले चोली, ये तो गवर्नमेंट को भी नहीं छोड़ रहे हैं इसीलिए गवर्नमेंट इन्हें पकड़ नहीं पा रही। भाई भोजपुरी वाले और इनका चोली ऑब्सेशन, अगर इनका बस चले तो ये बिहार में चोली शासन भी शुरू करवा दे। इन्होंने तो गांधी जी को भी नहीं छोड़ा, गांधी जी के चोली में धैले बाड़ू, गांधी जी हमरा चोली में। ये सब देखने के बाद गांधी जी भी स्वर्ग से यही कह रहे होंगे। इन लोगों के पास एक वर्ड डिक्शनरी होता होगा जो गाना लिखते टाइम उससे वर्ड लेकर राइम करते होंगे। जैसे होली को चोली खोली से, लहंगा को महंगा से, चाबी को नाभि और भाभी से, गाल को माल और चाल से, और जान को बबुआन, अहिरान को ईरान और पासवान से। इन लोगों के लिए डांस का मतलब फीमेल बॉडी को अलग अलग तरीकों से छूना होता है ताकि लोग देखकर हॉर्नी फील कर सके। हॉर्नी से याद आया, हनी सिंह ने भी भोजपुरी सॉन्ग लॉन्च किया पर उसने भी देवरा और चोली को ही प्रायोरिटी देना ज्यादा उचित समझा। होली में हेलो गाइज एंड इसका सेकंड लाइन इनके लिए यही होगा, चोली में खेलो गाइज, बिकॉज इनके लिए चोली ही रोटी कपड़ा और मकान है। लहे लहे रंगम सलवारवा, कैसे से होली खेलते हैं यार, ये कपड़ों के साथ ही सारे मजे ले रहे हैं। इन्हें लड़कियों में नहीं चोली, साया और सलवार में ज्यादा इंटरेस्ट है। अब इसे ही देख लो, रोवा था साया भातार नहीं आया। मतलब इसके मर्द से इसके साया को भी प्यार है पर लड़की को नहीं है क्योंकि उसे भी पता है भोजपुरी म्यूजिक इंडस्ट्री में लड़की से ज्यादा उनके कपड़ों को ऑब्जेक्टिफाई किया जाता है। इनका बस चले तो ये सुहाग रात भी साया और चोली से ही मना ले, लड़की की क्या ही जरूरत है। अच्छा हुआ अरिजीत सिंह भोजपुरी इंडस्ट्री में नहीं है वरना वो भी भौजी का लहंगा चोली ही गा रहा होता। खैर इनके लिरिक्स के बाद तो डिंचक पूजा भी संगीत की देवी लगने लगी है। बाकी हैप्पी होली गाइस, और इस वीडियो को अपना प्यार देके मेरी भी होली हैप्पी करवा दो यार एंड प्लीज लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना।